हेलो गाइस, तो आपका स्वागत है मेरे चैनल रिव्यू फ्रॉम हकला में। हम आज बात करेंगे एक एनिमे जो ऑन गोइंग है, जिसके 7 एपिसोड आ चुके हैं। इसका नाम है कैंप फायर कुकिंग इन अनदर वर्ल्ड विथ माय अपसर्ड स्केल सीजन 2। तो इसको जिस स्टूडियो ने प्रोड्यूस किया उसका नाम है मप्पा, और जो इसके डायरेक्टर उसका नाम है मासुदा कियोशी। तो देर ना करते हम इसकी स्टोरी पे आते। तो एपिसोड 7 की स्टोरी बहुत ही रिलैक्सिंग है। एपिसोड चालू होता है कि गिल्ड मास्टर एक रूम में लोगों को ट्रेनिंग दे रहा है, उनको हर चीज कैसे मॉन्स्टर मीट को सही से काटे, उसकी स्किन पे ध्यान दे, मैजिक जेम्स को कैसे क्लियर रखे हम लोग, ये सब वो उन्हें सिखा रहा है। तो उसको जब देखता है मुकोदा, तो उसे लगता बहुत मेहनत कर रहा है। उसी वक्त वाइस गिल्ड मास्टर की एंट्री होती है और कहता है यार टाइम पास क्यों कर रहे अपने गिल्ड मास्टर से, यहाँ लोग तुम्हारा वेट कर रहे हैं। चाहे ये जो आए है, जो हीरो आया है, मतलब जिसका नाम है मुकोदा, वो आपका इंतजार कर रहा है और तुम यहाँ फालतू टाइम पास कर रहे हो। फिर वो लोग मीटिंग रूम में जाके बैठते हैं, बात करते हैं कि जो तुमने पिछली बार हमें आइटम दिए थे उसमें जेम्स मिले हैं जो बहुत महंगे हैं और हम उन्हें खरीद नहीं सकते। तो वो उन्हें राय देते हैं कि तुम्हें यहाँ से जाना चाहिए, सीधे सीधे मर्चेंट गिल्ड में, और वहाँ बेचना चाहिए। वो क्योंकि वो लोग ही इसकी अच्छी प्राइस तुम्हें दे पाएंगे, क्योंकि उनके पास पैसा है। तो वाइस गिल्ड मास्टर पूछता है क्या क्या तुम अच्छे से चीज बेच लेते हो, तुम्हें सारी चीज की जानकारी है कि नहीं। तो यहाँ हीरो कहता है कि मुझे इतना आइडिया नहीं है। तो वाइस गिल्ड मास्टर भी उनके साथ गिल्ड जाने को कहता है, पर उससे पहले जो फेल सुई और डोरा चैनो कहते हैं उन्हें भूख लगी है। तो उसके बाद उन लोग खाने का फैसला करते। इस बार हीरो खुद खाना नहीं कुक करता है, बल्कि ये लोग फैसला करते हैं लोग मार्केट से ही खरीद के खाएंगे। उसके बाद इन लोग मार्केट से मीट लेते हैं, जिसका टेस्ट इन्हें अच्छा फील होता है। पर सब यही कह रहे होते ये बहुत अच्छा, पर तुम्हारे फूड से अच्छा नहीं है। उसके बाद इन लोग खाते हैं और गिल्ड में जाते हैं अपना डायमंड बेचने, जो है मर्चेंट गिल्ड। वहाँ वहाँ उस डायमंड शो होता है, तो उन लोग को पता चलता है सारे डायमंड बहुत ही रेयर क्वालिटी के हैं। बहुत से डायमंड ऐसे हैं जिनके बारे में सिर्फ र्यूमर फैला हुआ है। तो उसके बाद मर्चेंट गिल्ड का गिल्ड मास्टर उन्हें एक पेमेंट बोलता है कि मैं आपको पेमेंट दूंगा, कम से कम 8,000 गोल्ड। उसके बाद हीरो हाँ ही बोलने वाला होता है, तभी गिल्ड मास्टर को वहाँ पे रोकता है और बोलता है कि तुम लोग हमें रेट बहुत कम ऑफर कर रहे हो, क्योंकि इसकी कीमत बहुत ज़्यादा है और तुम हमें ठगने की कोशिश कर रहे हो। तो अगर ऐसा हुआ तो हम लोग हो सकता है वापस यहाँ ना आए कभी। उसके बाद उन लोग फिर रेट को चेंज करते हैं और 10,000 गोल्ड कॉइन के आसपास आते हैं। तो वहाँ वो वाइस गिल्ड मास्टर भी इससे उन्हें ठीक फील होता है कि हाँ ये रेट सही है, और वहाँ डील हो जाती है। उसके बाद उन लोग वापस आते हैं। हीरो मीट कुक करता है फिर अपने दोस्तों के लिए या अपने फेमिलियर के लिए। तो वहाँ पता चलता है जो उसके पास मीट ग्राइंडर था जो उसने ऑर्डर किया था वो ख़राब हो गया है, और उसने सुई से खोल के नया ग्राइंडर क्रिएट किया जो बना है मिथरिल का। तो ये फिर उसके बाद उन लोग खाना खाते हैं और हीरो फैसला करता है कि हमें वाइस गिल्ड मास्टर ने इतनी हेल्प की तो हमें उन्हें कुछ स्वीट्स गिफ्ट करने चाहिए।
तो वो उन्हें कुछ स्वीट गिफ्ट करता है। उससे पहले सभी गॉड्स को शो किया जाता है कि उन्हें उनका फूड बियर सोप नहीं मिले हैं, और वो लोग बहुत फ्रस्ट्रेटेड हैं क्योंकि वो ये हीरो और उसके दोस्त केक खा रहे हैं, पेस्ट्री खा रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं और इन्हें कुछ नहीं मिल रहा है। तो ये लोग फैसला करते हैं हम हीरो के वर्ल्ड के बारे में और जानें कि वहाँ पे और क्या क्या मिलता है। फिर हीरो गिल्ड मास्टर को जो स्नैक्स गिफ्ट में देता है और कहता है अपनी फैमिली के साथ खाना, वो फिर लास्ट में अपनी फैमिली के साथ खाता है और एपिसोड यहीं ख़त्म हो जाता है। अब हम बात करते हैं इसके रिव्यू की। तो अगर हम इस एपिसोड 7 की बात सही से हो, बहुत ही क्लीन एपिसोड है। ये रिलैक्सिंग, आपको नहीं आइडिया होता है अब इस एपिसोड के बाद ये स्टोरी कहाँ जाएगी, क्योंकि एक तरह से इन्होंने स्टोरी यहाँ एंड कर दी है। अब यहाँ से देखना है हीरो कहाँ जाएगा, तो ये इसलिए ये एपिसोड देखने में बहुत इंटरेस्टिंग फील होता है। और ये मैंने पहली बार देखा कि कहानी एपिसोड 7 में जाके फिर चेंज हो रही है, तो ये बहुत ही ठीक है। उसके बाद हीरो की जो मासूमियत बोल लीजिए या बेवकूफ़ी बोल लीजिए कि अभी तक वो इस वर्ल्ड के बारे में ठीक से जान नहीं पाया, वो बहुत ही अच्छा दिखता है, क्योंकि उसके साथ कुछ बुरा ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि उसके साथ है उसका पार्टनर फेल सुई और डोरा चैन। और ये चीज़ इसमें काफ़ी ठीक शो की है, क्योंकि आपको देखने में अच्छा फील होता है, पर एटलीस्ट उसके साथ कभी तो कुछ ठीक ना हो, न कभी तो ऐसा हो कि वो प्रॉब्लम में फंस गया है जहाँ से उसको बाहर आने में दिक्कत हुई, ऐसा कुछ शो नहीं हुआ है। तब भी एनमिटी में। और इसमें ये है कि हीरो अब ए क्लास पहुँच गया है और हीरो वहाँ जाना नहीं चाहता, तो हीरो का वो डर जो उन्होंने शो किया है, क्योंकि अगर वो ए रैंक हो जाएगा उसको राजा से भी मिशन मिलने लगेंगे, तो उसको वो अपने ऊपर ज़्यादा स्पॉटलाइट नहीं चाहता है सीजन 1 से। तो ये अभी भी शो हुआ है कि अब वो खौफ में कि मुझे हो सकता है राजा भी मेरा नाम सुन के मुझे ऑफर करे मिशन। ये स्टोरी बहुत ही आपको रिलैक्सिंग फील होती है और आपको अच्छा लगता है। और इसमें पर एक चीज़ मुझे वियर्ड लगी कि फेल जो बोलता है वो अपने मुंह से बात करता है, पर वो जो डोरा चैन है वो टेलीपैथी के ही माध्यम से बात करता है। मुझे बस ये नहीं समझ आता, क्योंकि डोरा चैन एक ड्रैगन है, वो भी चाहे तो अपना मुंह खोल के बोलना चाहिए उसे कि वो हीरो से भी बात करे, जो आसपास उससे मिलते हैं उनसे भी कुछ बोले। तो ये बहुत वियर्ड फील होता है, क्योंकि डोरा चैन भी 500 साल या 1000 साल उसकी उम्र है, तो उसको भी मेरे ख्याल से ह्यूमन लैंग्वेज की प्रैक्टिस होनी चाहिए। ये इन लोग चाहते हैं तो शो कर देते। बाकी सब ये वाली स्टोरी में बहुत ठीक है। और इसमें मुझे कुछ सेटबैक्स फील हुए इस बार, क्योंकि सीज़न फर्स्ट और सीज़न 2 लोग स्टोरी अच्छे से लेके जा रहे, पर क्योंकि हमें उतना फ्रिक्शन देखने को नहीं फील होता है, तो ये स्टोरी फिर एक टाइम के बाद मुझे लगता है बोरिंग हो जाएगी, क्योंकि सेम चीज़ें हो रही। हाँ, हमें नए लोग आ रहे हैं, नई दूसरे शहरों में जा रहा है, पर उसके बाद भी ये चीज़ हम लोग कब तक देखेंगे। और पर हाँ, इसमें हीरो का मेन पर यही है कि हीरो को कुक करना बहुत अच्छा आता है और उसे सारे स्टाइल याद है, मतलब कि कैसे किस मीट को कुक कर सकते, और वो एक तरह से पूरा वही है शेफ। ये भी ठीक है, पर एटलीस्ट
एटलीस्ट मैं चाहता हूँ हीरो का पास्ट भी शो हो, ये बहुत अच्छा होगा। पर हीरो का जैसा मैं देख रहा हूँ, मुझे तो कहीं फील नहीं होता हीरो का पास्ट कहीं से भी शो होगा कि उसने कहाँ से सीखा। क्योंकि मुझे लगता है ये स्टोरी है कोई कि लोग इसको देखें और इन्जॉय, बस सिर्फ इन्जॉय, ना इसमें कोई वो देते हैं, ना कोई देते हैं सस्पेंस, ना ट्रेजिडी, कुछ भी नहीं, सिंपल एपिसोड। वो वो देखने में ठीक है, पर मुझे लगता है लॉन्ग अगर हम लोग देखें कि क्या इसके सीज़न 3 सीज़न 4 भी हमें देखने में उतना ही फील आएगा, वो मुझे नहीं लगता। तो और इसको मैं रेटिंग दूं अगर इस ये जो एपिसोड है 10 में से 7, क्योंकि क्योंकि कहानी अच्छी है, कहानी एक जगह रोक दी है जहां आपको मालूम नहीं होता क्या होगा आगे, पर कहानी बहुत ही सिंपल अब जा रही है। मैं चाहता हूँ और भी कोई खास हो जो हमें देखने में अच्छा लगे। तो इसी के साथ ये रिव्यू ख़त्म करते हैं। बाय बाय। लाइक शेयर सब्सक्राइब।